आज मैं आपको बताऊंगा 5 बेस्ट कफ सिरप के बारे में। ये आप ड्राई कफ में भी यूज़ कर सकते हैं या फिर दस्त लगने पर या खांसी होने पर इस तरह की प्रॉब्लम में भी यूज़ कर सकते हैं। हमारी लिस्ट में है 5वें नंबर पर प्रोजेडेक्स के नाम से, इसकी MRP होती है 142 रुपये। चौथे नंबर पर आता है बेनाड्रिल के नाम से, इसकी MRP होती है 141 रुपये। तीसरे नंबर पर आता है एस्कोरिल के नाम से, इसकी MRP होती है 118 रुपये। सेकंड नंबर पर आता है गिरलिन टस, इसकी MRP होती है 135 रुपये। और फर्स्ट नंबर पर आता है एस्टागाइन DX सिरप, इसकी MRP होती है 70 रुपये। ये सारे ही बड़ी कंपनी की सिरप हैं, आप इसमें से कोई सा भी यूज कर सकते हैं। इनके मार्केट में आपको छोटे या बड़े साइज मिल जाएंगे, आपको जो बेस्ट लगे वो आप यूज कर सकते हैं। ये आपको आपके पास ही की मेडिकल से आराम से मिल जाएंगे। और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।